खामोशी आईना बन जाती है, तेरी आवाज नजर आती है। 8 फरवरी 1942 गंगानगर राजस्थान में रोशन हुआ एक चराग। 1965 सपनों की नगरी बंबई में वो पहला कदम, आवाज में जादू और दिल में सुलगता अरमान। 2001 करोड़ों दिलों पर हुकूमत की ये शाम, गजलों के बादशाह जगजीत सिंह के नाम। Let's welcome the one and only, the pioneer and the Badshah of the modern ghazal, the inimitable Jagjit Singh. मेरे साथी हैं संतूर पे सुरेंद्र शर्मा जी, वायलिन पे साथ देंगे दीपक पंडित। हारमोनियम पे हैं अखलाक हुसैन, गिटार पे अरशद अहमद, दूसरी गिटार पे हैं हमारे सबसे पुराने मेंबर हैं पीटरसन, ढोलक पे संतोष गौड़, और तबले पे अभिनव उपाध्याय। अपनी मर्जी से सफर के हम, अपनी मर्जी से अपने सफर के हम, रुख हवा का जिधर का है उधर के हम हैं। अपनी मर्जी से कहाँ सफर के हम हैं। पहले हर चीज थी अब
मगर अब लगता है पहले हर चीज थी अपनी, मगर अब लगता है अपने ही घर में किसी दूसरे घर के हम हैं। अपने ही घर में किसी दूसरे घर के हम हैं। रुख हवाओं का जिधर का है उधर के हम हैं। अपनी मर्जी से कहाँ सफर के हम हैं। दाने जगह वाला देता दाने पगाम मरे मेरे साथ वक्त के साथ है मिट्टी का सफर सदियों से। वक्त के साथ है मिट्टी का सफर सदियों से। वक्त के साथ है मिट्टी का सफर सदियों से। किसको मालूम, किसको मालूम कहाँ के हैं किधर के हम हैं। किसको मालूम कहाँ के हैं किधर के हम हैं। चलते रहते हैं, चलते रहते चलते रहते हैं कि चलना है मुसाफिर का नसीब। सोचते रहते हैं किस राह गुजर के हम। सोचते रहते किस राह गुजर के हम। रुख हवाओं का जिधर का उधर के हम हैं। अपनी कहाँ सफर के अपनी कहाँ सफर के ज़िंदगी के सफ़र के बारे में है जिसका ताल्लुक़ मौसीकी से संगीत से है। मैं आपको बताता चलूं कि ये सफ़र शुरू हुआ तकरीबन 1955-56 में, जब हम स्कूल में थे, जब मैं स्कूल में था।
उस वक्त नया नया म्यूज़िक सीखा और एक छोटा सा टाउन है राजस्थान में, श्री गंगानगर, वहाँ एक बहुत बड़ा फंक्शन हुआ म्यूज़िक का। तो उस फंक्शन में मुझे भी लोकल आर्टिस्ट की तरह पेश किया गया कि हमारे लोकल आर्टिस्ट भी हैं, लेकिन वहाँ जो कलाकार थे आए हुए वो बड़े उस वक्त पंजाब के जो टॉप कलाकार जैसे आशा सिंह मस्ताना, सुरेंद्र कौर, प्रकाश कौर, ये बहुत बड़ा नाम था इन लोगों का। तो उस स्टेज पे मुझे उन्होंने मौका दिया। तो मेरी सबसे पहली कंपोजिशन जो मैंने की उस वक्त वो एक पंजाबी का गीत था। पूरा मुझे याद नहीं है अभी क्योंकि वो कॉपी भी गुम गई है, लेकिन उसका मुखड़ा अभी तक याद है। कि तेरा इत्बार ओ राया, कि तेरा इत्बार, कि तेरा इत्बार ओ राया, कि तेरा इत्बार, तुर जावे कर रैन बसेरा, उजड़े फिर संसार में मेरा, तुर जावे कर रैन बसेरा, उजड़े फिर संसार में मेरा, दे जावे उमरा दा रोना, दो घड़ियां दा प्यार, कि तेरा इत्बार, कि तेरा इत्बार हो राया, कि तेरा इत्बार। तो ये गीत बहुत मकबूल हुआ। हमारे पंजाब में दाद देने के दो तरीके हैं, या तो वो जकारा छोड़ते हैं, बोले सो निहाल सत श्री अकाल, ये खास करके सरदारों में, पंजाबियों में रिवाज, या फिर वो पैसे देते हैं आके, नोट, जो कोई पसंद आया आइटम तो वो एक एक रुपया, दो दो रुपये कैश देंगे। तो 125 रुपये के करीब मुझे इस गाने पे वो पब्लिक की तरफ से आए थे। 1956 की बात कर रहा हूँ। और पब्लिक में ये हुआ कि एक और सुनाओ, तो मैं तो एक ही तैयार करके आया था, तो वो थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई। फिर उन दिनों में बैजू बावरा फिल्म बहुत हिट हुई थी, तो उसका गाना वो दुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मेरे वाले, वो मेरी सेकंड आइटम थी उस फंक्शन में। और दैट वाज माय फर्स्ट टेस्ट ऑफ सक्सेस, जिसको कहना चाहिए कि भी सक्सेस क्या होती है, तालियां क्या होती हैं। वो उसके बाद फिर मैं कॉलेज में आया, तो कॉलेज में मेरी एक कंपोजिशन थी। वो जो मेरे साथी हैं, कॉलेज के मेरे साथी भी बहुत हैं, क्योंकि एक क्लास में 2-2 साल लगाए हैं। तो मुझे जो भी मिलता है बोलता मैं आपका क्लास फेलो था। लेकिन खैर वो उस हमारे वक्त में, मैं 59, 60, 61, 62 उसकी बात कर रहा हूँ, यूथ फेस्टिवल का बड़ा फैशन हो गया था। पहले लो लेवल पे कॉलेजेस में होते थे, फिर यूनिवर्सिटी का होता था, फिर इंटर यूनिवर्सिटी होता था, तो सब जो स्टूडेंट्स थे उसकी तैयारी करते थे। तो मुझे मौका मिलता था कि लाइट म्यूज़िक में रिप्रेजेंट करने का अपनी यूनिवर्सिटी को। मैं देख रहा हूँ वो गज़ल मैंने लिखी तो थी ख़ास मौके के लिए। तो वो गज़ल वैसे मुझे याद भी है क्योंकि वो काफ़ी पॉपुलर गज़ल हुई थी, अनवर मिर्ज़ापुरी की गज़ल है। तो जो मेरे क्लास फेलो हैं उन सबको वो अभी तक याद है, क्योंकि मुझे मिलते रहते हैं न्यूयॉर्क में या इधर उधर के जो बिखरे हुए हैं, और वो हमेशा याद दिला देंगे वो सुनाइए गज़ल।
रुख से पर्दा उठा दे जरा सा कि बस अभी रंग महफिल बदल जा। है जो बेहोश वो होश में आएगा, है जो बेहोश वो होश में आएगा। गिरने वाला है जो संभल जाएगा। रुख से पर्दा उठा दे जरा सा कि बस अभी रंग महफिल बदल जाएगा। तुम तसल्ली न दो, सिर्फ बैठे रहो। वक्त कुछ मेरे मरने का टल जाएगा। तुम तसल्ली न दो, सिर्फ बैठे रहो। तुम तसल्ली न दो, सिर्फ बैठे रहो। वक्त कुछ मेरे मरने का टल जाएगा। क्या ये कम है मसीहा के रहने की से? मौत का भी इरादा बदल जाएगा। रुख से पर्दा उठा दे जरा सा कि बस अभी रंग महफिल बदल जाएगा। रुख से पर्दा उठा दे। ये कॉलेज के ज़माने की बात है। उन दिनों में रेडियो पे भी मैं गाता था, क्योंकि रेडियो आर्टिस्ट बनने के लिए पहले ऑडिशन होता था। ऑडिशन में एक दो बार फेल वो करते थे और फिर चक्कर लगाने पड़ते थे, बट थिंग्स वर नॉट इजी। तो काफ़ी मुश्किल से मुझे अप्रूवल मिली। बी क्लास आर्टिस्ट था मैं रेडियो का। तो एक स्पेशल गीत जो उन दिनों बहुत पॉपुलर हुआ था, गुमसुम ये जहां है हमदम, तू कहाँ है गुमसुम। गुमसुम ये जहां है हमदम, तू कहाँ है। गमज़दा हो गई जिंदगी अभी गुमसुम ये जहां है। रात बैठी है बाहें पसारे, सिसकियां ले रहे हैं सितारे। रात बैठी है बाहें पसारे, सिसकियां ले रहे हैं सितारे। कोई टूटा हुआ दिल पुकारे हमदम, तू कहाँ है। गमज़दा हो गई जिंदगी गुमसुम ये
उसके बाद कहानी शुरू हो जाती है मुंबई की। लेकिन मेरा जो फर्स्ट ब्रेक वो था एक गुजराती गाने का। अगर अजीत भाई यहाँ आए हैं तो उनको जरा स्टेज पे लेके आइए। एक फिल्म थी गुजराती की, उसका नाम था हाँ बहुरूपी। उसमें भजन था गुजराती फिल्म में, लागी राम भजन रे लगनी के रमणा થઈ ગઈ છે રગ રગની લાગી राम भजन लगनी। लेकिन अजीत भाई की एक कंपोजिशन है क्लासिक, मैं उसको कहता हूँ, वो अभी तक रिकॉर्ड नहीं हुई है और मैं चाहता हूँ कि उसको रिकॉर्ड किया जाए। हिंदी गीत है। रात खामोश है, चांद मदहोश है, रात खामोश है, चांद मदहोश है, थाम लेना मुझे बहुत जल्दी आप पूरा गीत किसी न किसी कंपनी के रिकॉर्ड पे सुनेंगे। बात निकलेगी दूर तलक जाएगी। इस नज्म की ये कहानी है। ये नज्म छपी थी एक मैगजीन में, शमा में छपी थी, तो मैंने वहाँ से उतारी थी। और मैं एक एल्बम कर रहा था एज ए म्यूज़िक डायरेक्टर और मेरे सिंगर थे भूपिंदर सिंह। तो सबसे पहले नज़म मैंने उनसे ये गवाई थी उस एल्बम के लिए। खैर किसी वजह से वो एल्बम बनी नहीं, बीच में रुक गई। फिर उसके बाद इस नज़म को एक रिकॉर्ड किया गया एक फ़िल्म के लिए। उस फिल्म का नाम था शाशा। बड़े मशहूर राइटर थे अर्जुन दे रश्क, उनकी फ़िल्म थी। वो भी फिल्म बनी नहीं। लेकिन मैं भी पूरा ढीठ था। तो मुझे जब HME ने ग्रीन सिग्नल दिया कि अब आप LP कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैंने इस नज़म को रिकॉर्ड किया। बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी। लोग बेवजह उदासी का सबब पूछे, लोग बेवजह उदासी का सबब
पूछेंगे, ये भी पूछेंगे कि तुम इतनी परेशान क्यों हो। उंगलियां उठेंगी सूखे बालों की तरफ, एक नजर देखेंगे गुजरे हुए सालों की तरफ। चूड़ियों पर भी कई तंज किए जाएंगे, कांपते हाथों पे भी फिक्रे कसे जाएंगे। लोग जालिम हैं, हर एक बात का ताना देंगे। लोग जालिम हैं, हर एक बात का ताना देंगे। बातों बातों में मेरा जिक्र भी ले आएंगे, उनकी बातों का जरा सा भी असर मत लेना, वरना चेहरे के तासुर से समझ जाएंगे। चाहे कुछ भी हो सवालात ना करना उनसे, चाहे कुछ भी हो सवालात ना करना उनसे। मेरे बारे में कोई बात न करना, बात निकले तो दूर तलक जाए। तो इस नज़म तक पहुंचने में 10 साल लगे रिकॉर्ड करने में, और इस 10 साल में मैं से हम हो गए। पहले मैं था, और अब मैं हम की लैंग्वेज में बात करूंगा, क्योंकि चित्रा जी से मुलाकात हो गई और ज़िंदगी में भी साथ, स्टेज पे भी साथ, रिकॉर्डिंग में भी साथ ही साथ, और उन दोनों में एक फिल्म आई साथ साथ, जिसके गाने बहुत मकबूल हुए। तो कुलदीप सिंह का म्यूज़िक था उसमें, फिल्म थी साथ साथ, उसमें ड्यूट भी थे। इस वक्त मैं सोलो ही गाऊंगा। जिंदगी तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। जिंदगी तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया।
तमन्ना की, आज फिर दिल ने एक तमन्ना की, आज फिर दिल को हमने समझाया, आज फिर दिल को हमने समझाया। जिंदगी दो तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। तुम चले जाओगे तो सोचेंगे, तुम चले जाओगे तो सोचेंगे, हमने क्या खोया, हमने क्या पाया, हमने क्या खोया, हमने क्या पाया। जिंदगी दो तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। हम जिसे गुनगुना नहीं सकते, हम जिसे गुनगुना नहीं सकते, वक्त में ऐसा गीत क्यों गाया, वक्त में ऐसा गीत क्यों गाया। जिंदगी दो तुम घना साया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया, तुमको देखा तो ये ख्याल आया। कौन कहता है मोहब्बत की जुबान होती है, होती है, होती है, होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है, ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है। कौन कहे मोहब्बत की जुबान होती है। वो नवाएं तो सताती है खलिश सी दिल को, वो नवाएं, वो नवाएं तो सताती है खलिश सी दिल को, वो जो आए तो खलिश और जवां होती है।
बलिश और जवान होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है। कौन कहता है मोहब्बत की जुबान होती है। जिंदगी एक जिंदगी साहिर होशियारपुरी की गजल। जिंदगी एक सुलगती सी चिता है साहिर। जिंदगी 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 एक सुलगती सी चिता है साहिर। शोला बनती है न ये बुझ के धुआं होती है। शोला बनती है न ये बुझ के धुआं होती है। ये हकीकत तो निगाहों से बयां होती है। कौन कहता है मोहब्बत की जुबान होती है। इसी दौरान एक और गज़ल जो बहुत मकबूल हुई। सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता आहिस्ता। निकलता रहा है निकलता रहा है आफ़ताब आहिस्ता आहिस्ता। जवां होने लगे जब वो तो हमसे कर लिया पर्दा। हया हया यकलख्त आई हया यकलख्त आई और शबाब आहिस्ता आहिस्ता।
ये शेर रिकॉर्ड में नहीं है, आप आए इसलिए सुना रहा हूँ। सवाले वस्ल पर, सवाले वस्ल पर उनको उदू का खौफ है इतना। सवाले वस्ल पर, सवाल वस्ल पर मिलने के सवाल, मिलने की जब रिक्वेस्ट की, डेट मांगी कि लेट्स मीट समवेयर, सवाल वस्ल पर उनको उदू, उदू है आपका राइवल जो है, कंपिटिटर। हर फिल्म में एक जो विलन होता है वो उदू होता है, दुश्मन को भी कहते हैं उदू। सवाल वस्ल पर उनको उदू का खौफ है इतना। सवाल वस्ल पर उनको उदू का खौफ है इतना। दबे होठों से देते हैं जवाब आहिस्ता आहिस्ता। दबे होठों से देते हैं जवाब आहिस्ता आहिस्ता। सरकती जाए है रुख से नकाब आहिस्ता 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 आहिस्ता। मैं वक्त के साथ साथ चल रहा हूँ, जैसे जैसे काम मिलता गया और गज़लें मकबूल होती गई, वैसे वैसे आपको सुना रहा हूँ। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो। आँखों में नमी हंसी लबों पर, आँखों में नमी हंसी लबों पर। क्या हाल है क्या दिखा रही हो, क्या हाल है क्या दिखा रही हो। क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो। बन जाएंगे जहर पीते पीते, बन जाएंगे जहर पीते पीते। ये अश्क जो पीते जा रहे हो, ये अश्क जो पीते जा रहे हो।
जख्मों को वक्त भर चला है, जिन जख्मों को वक्त भर चला है, तुम क्यों उन्हें छेड़े जा रहे हो, तुम क्यों उन्हें छेड़े जा रहे हो। क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। ये दौलत भी ले, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन। वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। मोहल्ले की सबसे पुरानी निशानी, मोहल्ले की सबसे पुरानी निशानी, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी। मोहल्ले की सबसे पुरानी निशान, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी। वो नानी की बातों में परियों का डेरा, वो चेहरे की झुर्रियों में सदियों का फेरा। भुलाए नहीं भूल सकता है कोई, भुलाए नहीं भूल सकता
छोटी सी रात, वो लंबी कहानी, वो छोटी सी रात, वो लंबी कहानी, वो छोटी सी रात, वो लंबी कहानी। कड़ी धूप में अपने घर से निकलना, वो चिड़िया, वो बुलबुल, वो तितली पकड़ना, वो गुड़िया की शादी पे लड़ना झगड़ना, वो झूलों से गिरना, वो गिर के संभलना, वो पीतल के छल्लों के प्यारे से तोहफे, वो पीतल के छल्लों के प्यारे से तोहफे, वो टूटी हुई चूड़ियों की निशानी, वो टूटी हुई चूड़ियों की निशानी। कभी रेत के ऊंचे टीलों पे जाना, कभी रेत के ऊंचे टीलों पे जाना, रेत के ऊंचे टीलों पे जाना, जाना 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 कभी रेत के ऊंचे टीलों पे जाना, घरों दे बनाना, बना कर लुटाना, वो मासूम चाहत की तस्वीर अपनी, वो ख्वाबों की जागीर अपनी, न दुनिया का गम था, न रिश्तों के बंधन, न दुनिया का गम था, न रिश्तों के बंधन, बड़ी खूबसूरत थी वो जिंदगानी, बड़ी खूबसूरत वो जिंदगानी। ये नगमा जनाब सुदर्शन फाकिर, मेरा उनका साथ रहा है कुछ 40 साल से। जलंधर रेडियो पे थे वो, मैं वहाँ से गाता था। फिर यहाँ आके मैंने उनका एक फर्स्ट एल्बम एक ही शायर का जो होता है वो फाकिर साहब का था, उसी में से ये नज़्म है। और इसी मजमून पे दूसरी नज़्म है जो कि जावेद साहब की है, जावेद अख्तर सिलसिले से। मुझको यकीन है, मुझको यकीन है, सच कहती
जो भी अम्मी कहती थी मुझको यकीन है, मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। जब मेरे बचपन के दिन थे, जब मेरे बचपन के दिन थे, चांद में परियां रहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। जब मेरे बचपन के दिन थे, चांद में परियां रहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। एक ये दिन जब अपनों ने भी हमसे नाता तोड़ लिया। एक वो दिन जब पेड़ की शाखें बोझ हमारा सहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। काल पड़ा है आंसू का। एक वो दिन जब एक जरा सी बात पे नदियां बहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी कहती थी। जब मेरे बचपन के दिन थे, जब मेरे बचपन के दिन थे, जब मेरे बचपन के दिन थे, चांद में परियां रहती थी। मुझको यकीन है सच कहती थी जो भी अम्मी